हेलो गाइस, सारे नू प्यार भरी सत श्री अकाल। वेलकम टू गिलज मेंटोर ई लर्निंग प्लेटफॉर्म। गिलज मेंटोर दे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल ते तुहाडे सारयां दा एक बार फिर मैं तहे दिलों स्वागत करदा हाँ। गाइस, जिवें कि तुसी जानदे हो कि वार्ड अटेंडेंट लई वैरी इंपोर्टेंट कोविड-19 दे बेस्ड क्वेश्चनस दी सीरीज़ नंबर अज अपनी क्लास नंबर 16वीं है। जेकर तुसी इस तों पहलां होईयां अपलोड क्लासां नहीं देखियां ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਵੋ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ 15 ਕਲਾਸਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਅਪਲੋਡ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਜੋ ਕਿ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਲਈ। ਠੀਕ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਬਿਲਕੁਲ ਫ੍ਰੀ ਆਫ ਕੋਸਟ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਰਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਗਿਲਜ ਮੈਂਟੋਰ ਈ ਲਰਨਿੰਗ ਪਲੇਟਫਾਰਮ 'ਤੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੋਸਤੋ ਘਰ ਬੈਠੇ ਆਪਦੀ ਵਧੀਆ ਬਿਨਾਂ ਇੱਕ ਵੀ ਪੈਸਾ ਖਰਚ ਕੀਤੇ ਆਪਦੀ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੈਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕੋ। ਠੀਕ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਬਿਨਾਂ ਟਾਈਮ ਵੇਸਟ ਕੀਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਆਪਾਂ ਵੀਡੀਓ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲਾਈਵ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣੇ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਚਾਹੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡਿਮਾਂਡ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਕੁਐਸਚਨਸ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸਰ ਕੁਐਸਚਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰ ਦਿਓ, ਬਟ ਲੈ ਕੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਆਓ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਾ ਦਾਂਗਾ। ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਹੈਲਥ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਹੈਜ਼ ਰਿਲੀਜ਼ਡ ਵਿਚ ਕੋਮਿਕ ਫੋਰ ਕੋਵਿਡ-19 ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਅਮੰਗ ਕਿਡਸ। ਦੋਸਤੋ, ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹੈਲਥ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੀ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲਈ ਕਿਹੜੀ ਕੌਮਿਕ ਲਾਂਚ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਸ਼ਨ ਪਹਿਲਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਬਾਲਵੀਰ ਐਂਡ ਕਰੋਨਾ, ਕਿਡਸ ਵਿਨ ਲਾਈਕ ਮੋਦੀ, ਕਿਡਸ ਫਾਈਟ ਬੈਕ ਕਰੋਨਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਕਿਡਸ ਵਾਯੂ ਐਂਡ ਕਰੋਨਾ ਐਂਡ ਹੂ ਵਿਨਸ ਦਾ ਫਾਈਟ। ਗਾਈਸ, ਤੁਹਾਡੇ ਪਹਿਲੇ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਡੀ, ਕਿਡਸ ਵਾਯੂ ਐਂਡ ਕਰੋਨਾ ਹੂ ਵਿਨਸ ਦਾ ਫਾਈਟ। ਤੁਸੀਂ ਸਨੈਪ 'ਚ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹ ਦੋਸਤੋ ਆਪਣੀ ਹੈਲਥ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਨੇ ਇੱਕ ਕੌਮਿਕ ਲਾਂਚ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਕੋਵਿਡ-19 ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਵੇਅਰ ਹੋ ਸਕਣ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੈਕਿੰਡ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਵਿਚ ਸਟੇਟ ਹੈਜ਼ ਡਿਸਾਈਡਿਡ ਟੂ ਸੈਟਅਪ ਟੀਮ 11, ਏ ਟੀਮ ਆਫ ਡੈਡੀਕੇਟਿਡ ਆਫਿਸਰਸ ਡੀਲਿੰਗ ਵਿਦ ਦਾ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਕੇਸਿਸ ਇਨ ਐਵਰੀ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ। ਦੋਸਤੋ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਨੇ ਟੀਮ 11 ਨਾਮ ਦੀ ਇੱਕ ਡੈਡੀਕੇਟਿਡ ਆਫਿਸਰ ਦੀ ਟੀਮ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਕਰਨਗੇ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੇਸਿਸ ਨੇ ਹਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੋਸਤੋ ਕੀ ਹੈ ਹੈਂਡਲ ਕਰਨਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਟੀਮ 11 ਨਾਮ ਦੀ ਇੱਕ ਟੀਮ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ 11 ਡੈਡੀਕੇਟਿਡ ਆਫਿਸਰਸ ਹੋਣਗੇ, ਜੋ ਕਿ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਨੂੰ ਹਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਵਿੱਚ ਹੈਂਡਲ ਕਰਨਗੇ। ਦਿੱਲੀ, ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼, UP, ਦੱਸੋ ਕਿਹੜਾ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ। ਦੋਸਤੋ, ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਦੂਸਰੇ ਕੁਐਸਚਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ UP ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਟੀਮ 11 ਨਾਮ ਦੀ ਇੱਕ ਡੈਡੀਕੇਟਿਡ ਆਫਿਸਰ ਦੀ ਟੀਮ ਬਣਾਈ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ, ਥਰਡ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਵਿਚ ਸਟੇਟ UT ਹੈਜ਼ ਲਾਂਚਡ ਕੋਵਿਡ-19 ਕੁਆਰੰਟਾਈਨ ਮੋਨੀਟਰ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਟੂ ਇਨਸ਼ੋਰ ਦੈਟ ਪੀਪਲ ਅੰਡਰ ਹੋਮ ਕੁਆਰੰਟਾਈਨ ਡੂ ਨੋਟ ਵਾਇਲੇਟ ਐਨੀ ਰੂਲ। ਦੋਸਤੋ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਨੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਕੁਆਰੰਟਾਈਨ ਮੋਨੀਟਰ ਨਾਮ ਦੀ ਇੱਕ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਲਾਂਚ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਕਰੇਗੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕ ਹੋਮ ਕੁਆਰੰਟਾਈਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਧਿਆਨ ਦੇਵੇਗੀ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖੇਗੀ ਕਿ ਉਹ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਨੂੰ ਦੋਸਤੋ ਹੈਂਡਲ ਕਰਨ ਲਈ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਆਪਦੇ ਰੂਲ ਫੋਲੋ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ। ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਐਪ ਹੈ ਇਹ ਧਿਆਨ ਰੱਖੇਗੀ ਕਿ ਉਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਰੂਲਸ ਹੈ ਉਹ ਫੋਲੋ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ ਕੋਵਿਡ-19 ਕੁਆਰੰਟਾਈਨ ਮੋਨੀਟਰ। ਦੋਸਤੋ, ਦੱਸੋ ਜਲਦੀ ਇਸ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ, ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ 3, ਤਮਿਲਨਾਡੂ ਨੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਕੁਆਰੰਟਾਈਨ ਮੋਨੀਟਰ ਨਾਮ ਦੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਲਾਂਚ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਹੋਮ ਕੁਆਰੰਟਾਈਨ ਲੋਕਾਂ 'ਤੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖੇਗੀ ਕਿ ਉਹ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਦੇ ਰੂਲ ਫੋਲੋ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਦੋਸਤੋ, ਫੋਰਥ ਕੁਐਸਚਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਵਿਚ ਆਫ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਬਾਏ ਦਾ HRD ਮਿਨਿਸਟਰ ਇਨਵਾਈਟਸ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਡਰਾਈਵਨ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਟੂ ਕੋਵਿਡ-19। ਦੋਸਤੋ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ HRD ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕੋਵਿਡ-19 ਨੂੰ ਹੈਂਡਲ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਲੱਭਣ ਲਈ, ਚੈਲੇਂਜ ਕੋਵਿਡ-19 ਫਾਈਟ ਕਰੋਨਾ ਚੈਲੇਂਜ, ਟੈਕ ਅਗੇਂਸਟ ਕਰੋਨਾ ਚੈਲੇਂਜ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਮਾਧਾਨ ਚੈਲੇਂਜ। ਦੋਸਤੋ, ਅਗਰ HRD ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਮਾਧਾਨ ਚੈਲੇਂਜ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਕਰੇਗਾ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਦੋਸਤੋ ਮਤਲਬ ਕਿ ਅਵੇਅਰ ਹੋਣ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇਵੇਗਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਲਾਜ ਲੱਭਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਨਹੀਂ HRD ਮਿਨਿਸਟਰੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਪੰਜਵਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਇੰਡੀਆ ਹੈਜ਼ ਐਕਸਟੈਂਡਡ $150 million ਫੋਰਨ ਕਰੰਸੀ ਸਵੈਪ ਸਪੋਰਟ ਟੂ ਡੈਸ਼ ਟੂ ਹੈਲਪ ਰਿਡਿਊਸ ਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਆਫ ਦਾ ਵਾਇਰਸ। ਦੋਸਤੋ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੀਲੰਕਾ, ਮਾਲਦੀਵ, ਨੇਪਾਲ ਜਾਂ ਫਿਰ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਕਿਹੜੀ ਕੰਟਰੀ ਦੀ $150 million ਦੀ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਤੋਂ
लड़न लई। श्रीलंका, मालदीव, नेपाल, बांग्लादेश। दोस्तों अगर पंजवें क्वेश्चन की गल करिए तो मालदीव कंट्री दी इंडिया ने 150 मिलियन डॉलर की हेल्प की है कोरोना वायरस तो लड़न लई। ठीक है दोस्तों, छेवां क्वेश्चन देखते हैं। रिसेंटली गवर्नमेंट डिक्लेयर बैंकिंग इंडस्ट्री एज पब्लिक यूटिलिटी सर्विस टिल विच डेट? दिसंबर 31, जून 30, अगस्त 27, अक्टूबर 21, नवंबर 1। दोस्तों इन्हें दस्या है कि गवर्नमेंट ने किन्नी डेट तकन बैंकिंग इंडस्ट्री नू पब्लिक सर्विस दोस्तों डिक्लेयर कर दिता है, मतलब कि जिन्हें भी बैंकिंग इंडस्ट्रीज ने उन्होंने पब्लिक यूटिलिटी सर्विस विच कन्वर्ट करता है किस दिन तक? तो दोस्तों इनका आंसर आएगा तुहाडा अक्टूबर 21 तक जिन्हें भी बैंकिंग इंडस्ट्रीज ने वो पब्लिक यूटिलिटी सर्विस विच तब्दील रहनगियां। ठीक है दोस्तों, सतवां क्वेश्चन देखते हैं। विच स्टेट इज़ ऑर्गेनाइजिंग ऑनलाइन चैस टूरनामेंट टू रेज फंड फॉर COVID-19 रिलीफ फंड? दोस्तों इन्हां विचों किहड़ी स्टेट ने COVID-19 रिलीफ फंड इकट्ठा करन लई चैस टूरनामेंट अरेंज किया है? तो तुसीं दसना है कि चैस टूरनामेंट किन्ने ऑर्गेनाइज करवाया है COVID-19 रिलीफ फंड इकट्ठा करन लई? दिल्ली, गुजरात, कर्नाटका, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। तो दोस्तों यह जिहड़ा इनिशिएटिव है, यह जिहड़ा टूरनामेंट है चैस टूरनामेंट, यह अपनी कर्नाटका सरकार ने स्टार्ट किया है COVID-19 रिलीफ फंड विच वाधा करन लई। ठीक है दोस्तों, अगर कोई डाउट होए तो मैं कमेंट कर दियो। जिन्हें भी जने देख रहे हैं कॉपी पेन लैके चंगी तरह नोट करते जाओ, सारे क्वेश्चन वेरी इंपोर्टेंट ने। ठीक है गाइस, दसना है कि 8वें क्वेश्चन विच स्टेट हैज़ लॉन्च्ड कोविड फार्मा ऐप फॉर सर्विलेंस ऑन कोल्ड फीवर पेशेंट्स? दोस्तों इन्हां विचों किहड़ी स्टेट ने फार्मा ऐप कोविड फार्मा ऐप नाम की ऐप लॉन्च की है जिन्हें भी कोल्ड ते फीवर के पेशेंट्स ने उन्होंने देख निगरानी रखने लई? सर्विलेंस मतलब होंगे कि किसी की निगरानी रखनी, मतलब कि जिन्हें भी किसी नू अगर कोल्ड है, फीवर है या सिर दर्द है या फिर किसी नू भी मतलब कि कोरोना वायरस वाले सिम्टम दिखाई देते हैं तो यह जिहड़ी ऐप है उन्होंने नज़र रखती है। तो दोस्तों ये जिहड़ा इनिशिएटिव है वो आंध्र प्रदेश ने स्टार्ट किया है, तुसीं देख पा रहे हो आंध्र प्रदेश के CM। ठीक है, याद रखियो कोविड फार्मा ऐप जिहड़ी है वो आंध्र प्रदेश ने स्टार्ट की है। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। टू हेल्प सैनिटाइजेशन ऑफ एसेंशियल कमोडिटीज यूज्ड एट होम द डैश हैज डिवेलप्ड ए कोरोना किलर बॉक्स? दोस्तों इन्हां विचों किहड़ी IIT ने अपनी जरूरी चीज़ों नू सैनिटाइज करते रहने लई एक कोरोना किलर बॉक्स बनाया है? तो दोस्तों ये होर किसी ने नहीं, IIT कानपुर ने स्टार्ट किया है। ये जिहड़ा कोरोना किलर बॉक्स है इहदे विच वो सारिया चीज़ा अवेलेबल होंगिया जो आपां नूं सैनिटाइज कर सकती है या फिर कोरोना वायरस तो बचा सकती है। ठीक है दोस्तों, सारे जने जवाब देंदे रहो जिन्हें भी इस वीडियो नूं देख रहे हैं। दसवां क्वेश्चन की गल करते हैं। वर्ल्ड्स फर्स्ट आयुर्वैदिक टेलीमेडिसिन सर्विस लॉन्च्ड बाय द स्टार्टअप बेस्ड इन विच सिटी? दोस्तों तुसीं दसना है कि फस्ट दुनिया की पहली आयुर्वैदिक टेलीमेडिसिन सर्विस केड़ी इन्होंने केड़ी स्टेट ने लॉन्च की है? केरला, हैदराबाद, त्रिवेंद्रम, बेंगलोर या फिर नोएडा? दोस्तों अगर दुनिया की पहली आयुर्वैदिक टेलीमेडिसिन सर्विस बारे गल करिए दोस्तों कोरोना वायरस को देखते हुए बेंगलोर ने यह जिहड़ी है ये सर्विस लॉन्च की है। तुहाडा 10वें दा आंसर आएगा ऑप्शन नंबर 2। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैज़ लॉन्च्ड ए यूनीक COVID-19 इनफॉर्मेशन पोर्टल? दोस्तों इन्हां विचों किहड़ी यूनिवर्सिटी ने यूनीक COVID-19 इनफॉर्मेशन पोर्टल लॉन्च किया है जिस विच की है COVID-19 तो अवेयर रहने लई जिन्हें भी इंपोर्टेंट पॉइंट है वो सारे उन्होंने उस पोर्टल पर दे रखे ने ताकि सारे जने दोस्तों अवेयर हो सकन COVID-19 नू लैके। यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब बठिंडा, नॉर्थ ईस्टर्न हिल यूनिवर्सिटी, RGTU भोपाल या फिर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी? दोस्तों यह जिहड़ा पोर्टल है वो अपनी सेंट्रल यूनिवर्सिटी बठिंडा पंजाब विच है जिहड़ी उन्होंने ये पोर्टल तैयार किया है जिस विच सारी इनफॉर्मेशन दे रखी है उन्होंने COVID-19 नू लैके। दोस्तों लास्ट क्वेश्चन की गल करते हैं। कर्नाटका हैज़ लॉन्च्ड होमलाइन एंड ऐप टू होम डिलीवर ग्रोसरीज एंड वैजिटेबल्स एट द डिलीवरी कोस्ट ऑफ डैश? दोस्तों कर्नाटका ने होमलाइन नाम की एक ऐप लॉन्च की है जिस विच की होएगा वो घर का जिन्ना भी जरूरी समान है या फिर वैजिटेबल्स है, फ्रूट्स है वो घर तक पहुँचाएंगे, बट जिहड़ी डिलीवरी कोस्ट है दोस्तों इन विचों किन्नी रखी गई है उन्होंने? बहुत ही घट रेट विच दोस्तों इन्होंने डिलीवरी करेंगे तो दोस्तों तुहाडा आंसर आएगा 10 रुपए 10 रुपए डिलीवरी करेंगे चाहे जिन्ना भी समान होवे, चाहे
मतलब कि किसी भी तरह का समान हो ग्रोसरीज या फिर वैजीटेबल्स तो। ठीक है दोस्तों, ये जो इनिशिएटिव है ये होमलाइन नाम की जी ऐप है वो कर्नाटका सरकार ने स्टार्ट की है। ये भी याद रखियो 10 रुपये इनकी डिलीवरी कॉस्ट है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इन्ना ही है, 12 क्वेश्चन अपना डिस्कस किए। कोई डाउट हो कमेंट कर दियो। जेकर चैनल पर नए हो तो चैनल को सबसक्राइब करो, नाल दिए बैल आइकन को क्लिक करना ना भुल्यो, ताकि आने वाली सारिया जिन्हें भी नोटिफिकेशन हैं थोड़े मोबाइल और पीसी पर सब तो पहले पहुँच सकन। तो दोस्तों मिलते रहेंगे अपना इस तरह ही, अपना एग्जाम तक सारे क्वेश्चन कवर कर देंगे, बेस्ट 300 क्वेश्चन अपना कवर करेंगे। ठीक है, वार्ड अटेंडेंट लिए COVID-19 के जिन्हें भी इंपोर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे अपना डिस्कस करेंगे। ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। गॉड ब्लैस यू, टेक केयर।